मैं डॉक्टर निसार अहमद। आज मैं आप लोगों को स्टूडल कफ सिरप के बारे में बताने जा रहा हूँ। स्टूडल कफ सिरप होम्योपैथिक में सर्दी, जुकाम, गले में खराश होना, सांस फूलना, ब्रोंकाइटिस, धूम्रपान के कारण खांसी होना, इन सब परेशानियों के लिए स्टूडल कफ सिरप बहुत ही बेहतरीन और असरदार दवा है। इसे रोजाना 10 ml 3 बार लेना चाहिए। बच्चों के लिए 5 ml दवा दिन में 3 बार लें।